नमस्कार एंड आई वेलकम टू ऑल ऑफ यू इन ग्लोबल लुकआउट। दोस्तों, अगर आप लोग न्यूज़ को फॉलो करते हैं या फिर देश में होने वाली गतिविधियों पे थोड़ा नज़र रखते हैं, तो 9 मार्च वो दिन था जिस दिन आपको थोड़ा बहुत शॉक ज़रूर लगा होगा। जिनको नहीं याद है उनको मैं बता दूं, इस दिन इंडिया की एक मिसाइल गलती से लॉन्च हो गई थी और ये जाके हिट की थी पाकिस्तान में। इसके बाद र्यूमर्स बहुत ज़्यादा फैलने लगे थे। सबको ये लगने लगा था कि इंडिया ने फिर से एक स्ट्राइक कर दी है पाकिस्तान पे। कुछ लोग का ये कहना था कि एक वॉर छिड़ गई है। लेकिन फिर इंडिया ने ये अफ़र्म किया कि हाँ, एक ह्यूमन एरर की वजह से एक मिसाइल गलती से लॉन्च हो गई है जो कि पाकिस्तान के एरिया में जाके हिट की है। उसके बाद मैटर थोड़ा ठंडा पड़ा। यहाँ तारीफ करनी चाहिए दोनों तरफ की लीडरशिप की। इमरान खान उस समय प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के, कि ये इशू एस्केलेट नहीं किया। नहीं तो ये कोई छोटा इवेंट नहीं था, इसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ज़्यादा हो सकते थे और बहुत डैमेजिंग हो सकते थे दोनों कंट्रीज़ के लिए। मैटर की सीरियसनेस को समझते हुए फिर इंडियन एयर फोर्स ने, जिसके बेस से ये मिसाइल लॉन्च हुई थी, एक कोर्ट ऑफ इंक्वायरी स्टैब्लिश की थी। उसके बाद इन्वेस्टिगेशन चली और अभी ये न्यूज़ आ रही है इस चीज़ को लेकर कि 3 इंडियन एयर फोर्स ऑफिसर को सैक्ड कर दिया गया। उनकी जो जॉब है उसको छीन ली गई है, क्योंकि ये पाया गया है कि जो एसओपीज होती हैं इन मिसाइल को डील के लिए, उनको फॉलो नहीं किया गया। एसओपीज होता है स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर। किसी भी चीज को डील करने के लिए जो स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होते हैं, जो रूल्स होते हैं, उनको कहा जाता है एसओपीज। तो उस चीज को फॉलो नहीं किया गया था, जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इन ऑफिसर्स की थी। इसलिए इनकी सर्विस जो है वो टर्मिनेट कर दी गई। ये ऑफिसर बहुत अच्छे रैंक के हैं, कोई छोटे रैंक के ऑफिसर नहीं है, लेकिन इनको जॉब से हटा दिया गया है। एक बार इसका पूरा बैकग्राउंड देख लेते हैं। दरअसल हुआ क्या था कि 9 मार्च 2022 को इंडियन एयर फोर्स के सिरसा हरियाणा के बेस से एक मिसाइल लॉन्च हो जाती है और ये जाके हिट करती है पाकिस्तान के पंजाब प्रोविंस के मियां चिन्नू एरिया में। कई न्यूज़पेपर ने इसको ऐसे भी छापा कि अगर ये मिसाइल थोड़ा और वेस्ट के डायरेक्शन में लॉन्च होती और ये 3 मिनट और ट्रेवल करती तो ये सीधे जाके गिरती भवलपुर में, जो कि इंडिया के मोस्ट वांटेड टेररिस्ट हाफिज सईद का घर है। इसके बाद कुछ टाइम तक तो क्या हुआ है ये किसी को पता ही नहीं चला। यहाँ तक कि पाकिस्तानी अथॉरिटीज को भी काफी टाइम लगा पूरा फाइंड आउट करने में कि एक्चुअली में हुआ क्या है। और इस बीच र्यूमर्स काफी फैलने लगे। कुछ लोग का कहना था कि एक प्राइवेट जेट हिट कर गया है। यहाँ तक कि इसरो के रॉकेट लॉन्चर या रॉकेट का भी नाम लिया जा रहा था कि वो यहाँ पर आके हिट कर गई है। फिर 2 दिन पूरा लग गए दोनों साइड को ये एक्सेप्ट करने में कि एक मिसाइल गलती से आके हिट की है यहाँ पर, जो कि लॉन्च हुई थी इंडिया से। पाकिस्तान में भी ऐसा कहा जा रहा था कि इमरान खान जो उस समय प्राइम मिनिस्टर थे, इनने एक हाई रैंकिंग पाकिस्तानी एयरफोर्स ऑफिसर को टर्मिनेट कर दिया था और थोड़े टाइम के लिए जो मैटर है वो बहुत ज्यादा गर्मा गया था। लेकिन फिर दोनों साइड ने मैच्योरिटी दिखाई और धीरे धीरे ये पूरा इवेंट शांत होने लगा और मैटर ज्यादा एस्केलेट नहीं हुआ। पाकिस्तान की एक इंटरेस्टिंग चीज अगर आपको बताऊं तो इंडिया में जैसे देश की सिक्योरिटी का जिम्मा है यूनियन गवर्नमेंट के ऊपर, या फिर और स्पेसिफिकली बात करें तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस या फिर डिफेंस सेक्रेटरी के ऊपर। लेकिन पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि देश को प्रोटेक्ट करने का या देश की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी है मिलिट्री की। हालांकि मिलिट्री को ये अलाउ नहीं है कि वो सिविलियन गवर्नमेंट से इंडिपेंडेंट कोई डिसीजन ले, लेकिन इस चीज को पाकिस्तान मिलिट्री कितना फॉलो करती है ये हम सब जानते हैं। पिछले 75 साल में 3 बार वहां पर आर्मी रूल आ चुका है। इसलिए इस पूरे इवेंट के बाद देश की जो मिलिट्री है, इस पे बहुत सवाल उठने लगे थे कि ये हमें प्रोटेक्ट करने में सक्षम है या नहीं है। दूसरा, इस पूरे मिसाइल लॉन्च इवेंट के बाद अगर आप लोग देखो तो 2 बड़े चेंज आए हैं। वो कहा जाता है ना कि इसकी लेगेसी ये है, तो इस पूरे इवेंट की जो लेगेसी है वो 2 इंपॉर्टेंट चेंज में हम लोग डिस्क्राइब कर सकते हैं। सबसे पहला कि इसने ब्रह्मोस मिसाइल, जो कि इंडिया और रशिया के जॉइंट वेंचर से बना है और इंडिया में इसका मैन्युफैक्चरिंग होता है, उसकी डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ा दी है। फिलीपींस को हम लोग ऑलरेडी ब्रह्मोस सेल कर चुके हैं, ये डील हो चुकी थी इस इवेंट से पहले। लेकिन बाकी कंट्रीज ने बहुत ज्यादा इंटरेस्ट दिखाया है ब्रह्मोस मिसाइल को खरीदने के लिए इस इवेंट के बाद। दरअसल इंडिया की एक ऐसी मिसाइल जो कि जाके पाकिस्तान को हिट करती है और पाकिस्तान का जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वो उसको ट्रैक नहीं कर पाता है, उसको नहीं रोक पाता है। ये एक तरह से दिखाता है कि हमारा ब्रह्मोस मिसाइल कितना ज्यादा कैपेबल है। तो इसके बाद बहुत सी कंट्री जैसे वियतनाम, ब्राजील और भी साउथ ईस्ट एशियन कंट्री, ये सब इसको खरीदने के लिए डिमांड कर रही हैं। इससे बहुत बड़ा फायदा होगा इंडिया को और बहुत ज्यादा फॉरेन रिजर्व आएगा इंडिया में। साथ ही साथ जॉब्स भी बहुत क्रिएट होगी। ब्रह्मोस मिसाइल पे मैं अलग से एक वीडियो बना चुका हूँ जिसपे मैंने बताया है कि इस मिसाइल की क्या क्या क्वालिटीज हैं, कैसे ये मिसाइल डेवलप किया गया, फ्यूचर में इसको लेके क्या प्लान्स है दोनों के, रशिया और इंडिया के। अगर आप लोग ने ये वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक डाल दूंगा, वहां से आप ये वीडियो देख सकते हैं। तो इन्हीं रीजंस की वजह से ये मिसाइल इतना डिमांड में आ गया है और बहुत सी कंट्रीज इसे खरीदना चाहती हैं। दूसरा, अगर आप लोग देखें तो पाकिस्तान का जो एयर डिफेंस सिस्टम या मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वो बना है चाइनीज मिसाइल का, चाइनीज रेडार्स का
और चाइनीज वेपन्स का यूज करके। चाइनीज मेड लो टू मीडियम एटीट्यूड एयर डिफेंस सिस्टम जिसको लोमार्ट्स भी कहा जाता है, ये वन ऑफ द मेजर पार्ट है पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम का। और दोनों कंट्रीज पाकिस्तान और चाइना हमेशा से ये कहते आ रही हैं कि जो ये एयर डिफेंस सिस्टम है या फिर ये जो लोमार्ट सिस्टम है, ये कैपेबल है इंडिया की सारी मिसाइल्स को रोकने में। लेकिन इस इवेंट के बाद लोग चाइनीज एयर डिफेंस सिस्टम को या चाइनीज मिसाइल्स को चाइनीज गुड से कंपेयर कर रहे हैं, जो कितना चले और कब धोखा दे जाए ये पता नहीं है। तो इससे इंडिया पे और लोगों का ट्रस्ट बढ़ा है कि इंडिया जो है वो परफेक्ट प्लेयर है अगर हम लोग को चाइना को काउंटर करना है तो। और इस वजह से भी ब्रह्मोस मिसाइल की डिमांड बढ़ी है। और चाइनीज डिफेंस इक्विपमेंट कोई कंट्रीज खरीदती भी थी तो उनके मन में डाउट क्रिएट हुआ है। पाकिस्तान में इस इवेंट के बाद काफी सवाल उठने लगे थे पाकिस्तान की सिविलियन गवर्नमेंट और मिलिट्री पे कि ये हमसे टैक्स लेके कर क्या रही हैं जब ये हम लोग को प्रोटेक्ट करने में सक्षम नहीं है। और ये तो कुछ नहीं, आने वाले टाइम में जो ब्रह्मोस है इसको और एडवांस बनाने की बात की गई है। जो मैंने ब्रह्मोस पे वीडियो बनाई थी जिसका लिंक भी दे दिया मैंने डिस्क्रिप्शन में, उसमें मैंने बताया है कि फ्यूचर में इसकी स्पीड लगभग 8 मैक तक लेके जाने की बात हो रही है और इसका रेंज भी बहुत ज्यादा बढ़ाने की बात हो रही है। तो अगर सब कुछ ठीक रहा तो आने वाले टाइम में ब्रह्मोस जो है वो मेन कंपोनेंट बच जाएगा इंडिया का जो डिफेंस एक्सपोर्ट होगा उसमें। और बहुत ज्यादा फिर इससे फायदा होने वाला है इंडिया को, बहुत ज्यादा फॉरेन रिजर्व आएगा इंडिया में, बहुत ज्यादा जॉब्स क्रिएट होगी, इकोनॉमी को सपोर्ट मिलेगा और इंडिया का जो डिफेंस सेक्टर है उसको और मजबूती मिलेगी। और फाइनली यही वजह है जिसकी वजह से इन 3 इंडियन एयरफोर्स ऑफिसर को सैक कर दिया गया है। दरअसल अगर ये गलती से भी हुआ है तब भी इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस थे वो हाईली डैमेजिंग हो सकते थे। हो सकता था ये जाके हिट करते पाकिस्तान के किसी मिलिट्री बेस पे जिसके बाद वॉर होने की भी चांसेस थी, या फिर किसी सिविलियन एरिया में पाकिस्तान पे हिट कर सकती थी जिसमें काफी लोग की जान चली जाती, या फिर किसी उड़ते हुए प्लेन पे भी हिट कर सकती थी, उसकी वजह से भी कई लोग मारे जाते। तो ऐसी गलती होने का, ऐसी एरर होने का कोई चांस नहीं रहता है मिलिट्री में। इसीलिए बहुत बड़ा डिसीजन लिया गया है, इन तीनों ऑफिसर्स के सर्विस को टर्मिनेट कर दिया गया, इनको सस्पेंड नहीं किया गया, इनसे पूरी इनकी जॉब ही छीन ली गई है। साथ ही साथ जितने भी एसओपीज होते हैं इस तरह की मिसाइल्स को डील करने के लिए तीनों फोर्सेस में, उसमें एक बहुत बड़ा चेंज लाया गया है। अच्छा, एक इम्पॉर्टेंट चीज मैं यहाँ और ऐड करना चाहता हूँ। दरअसल होता क्या है कि हर कंट्रीज ना अपने पड़ोसी कंट्रीज या फिर उन कंट्रीज के साथ जिसके साथ इनके इश्यूज हैं, उनके वेपन्स पे या फिर उनके डिफेंस इक्विपमेंट्स में नजर रखती है। और ये जो दूसरे देश के रडार्स और एयर डिफेंस सिस्टम है, इसको टेस्ट करने का एक तरीका यही होता है कि कंट्रीज क्या करती है कि दूसरे कंट्री के एरिया के पास अपने जेट्स लेके जाती हैं और देखती हैं क्या इनका जो रडार सिस्टम है वो हमारे जेट्स को डिटेक्ट कर पाता है कि नहीं, और करता है तो कितना टाइम लेता है इसमें, फिर इनका जो मिसाइल सिस्टम है हमारे जेट्स को हिट कर पाता है कि नहीं। ऐसे ही एक मजेदार इवेंट हुआ था कारगिल के टाइम पे। पाकिस्तान का जेट आ गया था इंडिया के एरिया में यही टेस्ट करने के लिए, लेकिन इंडिया के जो एयर डिफेंस सिस्टम है इसने मार गिराया था पाकिस्तानी जेट को। और इस केस में ये पता चल गया कि इंडिया का जो मिसाइल है वो पाकिस्तानी रडार्स, पाकिस्तानी मिसाइल डिफेंस सिस्टम को बहुत आसानी से इवेट कर सकता है। और जब ये इवेंट हुआ था तो बहुत लोग ऐसा भी कह रहे थे कि ये इंडिया ने इसीलिए किया है। खैर उसमें कुछ नहीं कहा जा सकता। बहुत लोग तो ये भी कह रहे थे कि इंडिया ने किसी टेररिस्ट कैंप को या फिर किसी जगह को हिट किया है जो कि इंडिया के अगेंस्ट काम कर रहा था पाकिस्तान एरिया में, और पाकिस्तान भी नहीं चाहता कि लोगों को ये पता चले कि इस एरिया में इस तरह की गतिविधि होती, इसलिए उसने भी कहा कि हाँ गलती से ये हुआ है, हम इसको मानते हैं। और इंडिया ने तो खैर ये कहा ही है कि ह्यूमन एरर की वजह से हुआ है। लेकिन जो गवर्नमेंट का स्टैंड है मैं भी उसी स्टैंड पे रहूंगा, और फ्यूचर में ऐसा ना हो इसके लिए बहुत ज्यादा तैयार रहना चाहिए हमारी जो अथॉरिटीज हैं उनको, क्योंकि कॉन्सिक्वेंसेस कुछ भी हो सकते हैं, राइट। अच्छा, इस चीज को लेके दो दिन पहले ये न्यूज आई है कि जो पाकिस्तान के अथॉरिटीज है उसने कहा है कि इंडिया का जो ये एक्शन है कि सिर्फ ऑफिसर्स को टर्मिनेट कर दो और केस बंद कर दो, ये सेटिस्फैक्ट्री नहीं है। अगर इंडिया के पास कुछ छुपाने को नहीं है तो उसको चाहिए कि पाकिस्तान के साथ एक जॉइंट प्रॉब बिठाए इस पे, जिसके लिए पाकिस्तान पहले भी रिक्वेस्ट कर चुके हैं लेकिन इंडिया ने उस पर कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। तो ये पाकिस्तान का स्टैंड है, वो भी मैंने आपको बता दिया। इतना ही था गाइज इस वीडियो में। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। इसको लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दैट्स ऑल फॉर द वीडियो। हैव अ नाइस डे, टेक केयर।